यहाँ पर ये चुड़ैल इस मक्खी को देख लेती है और अब मक्खी जान बचाकर भागने लग जाती है, लेकिन बहुत सारे बीज इसके ऊपर गिरने लगते हैं तो यह मक्खी एक चूहे का रूप ले लेती है और जल्दी से भागकर इस पुतले के अंदर घुस जाती है और अब एक लड़की का रूप लेकर मुंह छुपाती हुई वहां से निकलने लग जाती है। लेकिन तभी इस सैनिक को इस पर शक होने लगता है तो ये भागने लग जाती है। फिर ये सैनिक तलवार से इसका सर उड़ा देता है, लेकिन उसी वक्त लड़की चूहे का रूप लेकर उसमें से निकल जाती है और अब सबके सब सैनिक मिलकर चूहे को पकड़ने की कोशिश करने लग जाते हैं। लेकिन चूहा सभी से बचकर निकल जाता है और भागकर एक कैदी के पास आ जाता है और उसके सर पे से कूदकर दीवार पर चढ़ने लग जाता है और अब चूहा इस खिड़की से बाहर कूद जाता है जिससे चूहा नीचे गिरने लग जाता है। फिर जैसे ही जमीन से टकराने वाला होता है कि चूहा एक चिड़िया का रूप लेकर उड़ने लग जाता है, लेकिन अब सैनिक इस पर तीरों से हमला करने लग जाते हैं। तो यह चिड़िया जान बचाने की कोशिश करते करते जाकर एक कपड़े में फंस जाती है और एक चिमनी में गिरकर नीचे आ